जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं। काफ़ी टाइम के बाद हम अपने यूट्यूब चैनल पर अगेन वापस आए हैं। तो तमाम व्यूअर को हम अपने दिल की गहराइयों से वेलकम करते हैं इस यूट्यूब चैनल पर, शास एंड परफॉर्म्स पर वेलकम करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेहरबानी करके हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके साथ ही घंटी वाले आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि नादरा में जॉब्स आए हुए हैं, वो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसकी सैलरी क्या है, उसकी जो कहते हैं कि क्या टेस्ट की प्रोसेस होगी, उस आपको जॉब कैसे मिलेगी, वो पूरा के पूरा हम आपको गाइड करेंगे इस वीडियो में। तो जुड़े रहिए इस वीडियो में। सबसे पहले हर साल जो इसकी टेस्ट होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन ये है कि नादरा की फुल फॉर्म क्या है, नादरा स्टैंड फॉर। तो जी हम यहाँ पर टाइप करते हैं नादरा स्टैंड फॉर, आप देख सकते हैं जो भी क्वेश्चन आए गूगल से आप देख सकते हैं। नादरा स्टैंड फॉर नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी। तो इसका नादरा का फुल फॉर्म आप माइंड में रखने के नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी। तो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला हर साल की रिपीट होने वाला क्वेश्चन यही है, माइंड में रख दें। इसके अलावा आप बात करेंगे कि किसी और क्वेश्चन की कि सपोज फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, ये जो गूगल में जो पूरा शो हो रहा है कि कब से कब तक है, सेकंड जनरेशन कब तक है, ये कभी-कभी आता है, ये इतनी टाइम तक नहीं आता, कभी-कभार आता है ये क्वेश्चन। बहरहाल इसके अलावा आप अपना टाइपिंग स्पीड पर फोकस कर दें कि आपका टाइपिंग स्पीड डब्ल्यूपीएम कितना है। मिनिमम मेरे ख्याल से इसकी जो है ना वो आपका जो है ना स्पीड 1 मिनट में जो है ना वो 30 प्लस होना चाहिए, 35, या अगर 40 से प्लस हो तो आपका जो है ना वो क्वालीफाई होना मतलब पॉसिबल है। 30 तो आप मिनिमम आपको ज़रूरी पास करने होंगे। तो यही थी हमारी आज की वीडियो। इस तरीके की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आपको मिस ना हो सके। शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अल्लाह हमें नाज़िर हो।